গুড মর্নিং এভরিওয়ান, ওয়েলকাম টু মাই ইউটিউব চ্যানেল শাইন উইথ সুলগ্না। আজকে অনেক দিন বাদে ব্লগ করছি, অ্যান্ড দ্য রিজনটা তোমরা ব্লগটা দেখলেই বুঝতে পারবে। সবাইকে সবার আগে জানাবো হ্যাপি ইন্টারন্যাশনাল ডান্স ডে। আর আজকে পুরো ব্লগটাই অ্যাকচুয়ালি ট্রিবিউট টু ডান্স, কারণ আজকে হচ্ছে আমি যার কাছে শিখি, পদ্মভূষণ গুরু রাজা রাধা অ্যান্ড কৌশল্যা রেডি, তাদের ডান্স ইনস্টিটিউশনটা নাট্য তারাঙ্গিনী যেখানে আমি শিখি, সেখানকার আজকে অ্যানুয়াল ডে, অ্যানুয়াল ডান্স প্রোগ্রাম। সো প্রচণ্ড টেনশনে আছি, সকাল থেকে যতটুকু সম্ভব নিজের কাজকর্ম কমপ্লিট করেছি, অ্যান্ড যে কটা দিন তোমরা দেখেছো ব্লগ করতে পারিনি, দি ওনলি রিজন ওয়াজ যে প্রচণ্ড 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 বেশি ডান্স প্র্যাকটিস ছিল, কাজ মানে নিজের অফিসের কাজ দুটো মিলিয়ে আই ওয়াজ মেসড আপ। আজকের ভিডিওটা পুরোপুরি আমি হয়তো বাংলায় কথা বলবো না, দি মেজরিটি উইল বি হিন্দি অ্যান্ড ইংলিশ। দ্য ওনলি রিজন ইজ যে কাজের সূত্রে দিল্লিতে আসা, অ্যান্ড আই হ্যাভ ফিউ ফ্রেন্ডস অ্যান্ড পিপল যাদের সাথে আমি কানেক্ট করেছি, অ্যান্ড দে আর নট দ্যাট মাচ গুড ইন বেঙ্গলি, অ্যান্ড আমি আশা করবো সেটা নিয়ে কারোর খারাপ লাগার কথা নয়, বিকজ আমি অবভিয়াসলি বেঙ্গলি অ্যান্ড আই লাভ টু স্পিক মাই ল্যাঙ্গুয়েজ, বাট সামটাইমস যখন আমি একটা ভিডিও করছি দে উইল সি বিকজ দে ডোন্ট নো, সো দ্যাট অ্যাটলিস্ট দে ক্যান রিলেট আওয়ার ভিডিও, অ্যান্ড সেটার জন্য আজকের ভিডিওটা ম্যাক্সিমাম মাই হিন্দি মে বাত করুঙ্গি। অ্যান্ড মুঝে পতা হ্যায় মেরে কলকাতা ওয়ালে অ্যান্ড জো ভি বেঙ্গলিজ হ্যায় উনকো তো হিন্দি পতাই হ্যায়, বট স্পেশালি ফর মাই নাট্য তারাঙ্গিনী পিপল, মাই ফ্রেন্ডস, মাই গুরুজি অ্যান্ড এভরি ওয়ান উনকে লিয়ে। তো আই হোপ আজকা ব্লগ বহুত আচ্ছা হোনে ওয়ালা হ্যায়, অ্যান্ড আই গোইং টু শেয়ার অল ইচ অ্যান্ড এভরি পয়েন্ট ফ্রম ফ্রন্ট দি প্রেজেন্টেশন টু দি ব্যাক স্টেজ কেওস এভরিথিং। আজ কিউকি শো হ্যায় শো কে দিন মে জ্যাদা কুছ হেভি খানা খাতি নেই হুঁ, মতলব এসা কুছ সিস্টেম ইয়া নেসেসিটি নেই হ্যায়, বট মেরা বডি কা সিস্টেম এসা হ্যায় দ্যাট আই ডোন্ট ফিল লাইক কি শো কে দিন মে জ্যাদা কুছ হেভি ফুড খা লো, আই কিপ মাই সেলফ ভেরি লাইট, অ্যান্ড কিউকি টেম্পারেচার বহুত হি বিগড়া হুয়া হ্যায়, মতলব বহুত জ্যাদা গরমি হ্যায় দিল্লি মে, সো আই এম স্টার্টিং মাই ব্রেকফাস্ট উইথ দহি চূড়া, আজ দহি চূড়া খানা হ্যায়। লাঞ্চ মোস্ট প্রবাবলি আই ওন্ট বি হ্যাভিং, মানে উসকো থোড়া স্কিপ করুঙ্গি, আই উইল হ্যাভ সাম লিটল লাইট ফুড অর সামথিং লাইক দ্যাট টু কিপ মাই সেলফ লাইট অ্যান্ড আই ক্যান পারফর্ম ভেরি ওয়েল। সব কাম খতম কর লিয়া অ্যান্ড অভি বাস রেডি হোনা বিকজ ইটস লাইক 3:15, সো আই হ্যাভ অলমোস্ট ঢাই পৌনে তিন ঘন্টা, তো ওহাঁ তক মুঝে জলদি রেডি হোনা হ্যায় ড্রেস জুয়েলারি, অভি তো মাই মেকআপস বগেরা লেকে বেঠ চুকি হুঁ, আপনি জিতনা জলদি হো পা আই উইল ডান মাই মেকআপ ফির জুয়েলারি ফির এভরিথিং অ্যান্ড দেন আই উইল শো ইউ দি এন্টায়ার অ্যাটায়ার ফর টুডে। ইট ইজ এক্সট্রিমলি ইম্পর্টেন্ট কি জব হম ডান্স কা মেকআপ করতে হ্যায় না তো স্কিন কো না জ্যাদা অয়েলি মত রখো আপ, বিকজ উসসে মেকআপ জ্যাদা অচ্ছে সে বেঠতা নেই হ্যায়, ইটস বেটার কি ওয়াট ইউ ডু কিপ কিপ ইট অ বিট রফ, রফ ইন দ্য সেন্স আপ রফ ক্যাসে করে স্কিন কো, আপ ফেস ওয়াশ কর লো জেসে মে করকে আ চুকি হুঁ, অ্যান্ড ইসমে কোই ময়শ্চারাইজার ইয়া ক্রিম দেখে উসকো অয়েলি মত বানা দো, আপকো ময়শ্চারাইজার দেনা হ্যায় তো ফাউন্ডেশন কে সাথ থোড়া সা মিক্স করকে দো, দেন ইউ ক্যান প্রোটেক্ট ইয়োর স্কিন, কিউকি ডান্স শো ক্যা হতা হ্যায় না এক লেন্দি শো হতা হ্যায় ও 7 বজে সে 9-10 ইয়া 6 বজে সে 9 বজে তক কা শো হতি হ্যায়, তো 2-3 ঘন্টা আপকো মেকআপ অচ্ছে সে স্কিন মে রখনা পড়তা হ্যায়, তো ও চিজ রখনে কে লিয়ে ইউ হ্যাভ টু ডু দিস দ্যাট ইউ হ্যাভ টু কিপ ইয়োর স্কিন ইন দ্যাট টেক্সচার কি আপকা মেকআপ অচ্ছে সে বেঠে অর অচ্ছে তরিকে সে ও রহে বহুত লম্বা টাইম তক। সবসে পহলে তো মানে আঁখো কে নিচে অর উপর কে লিয়ে কনসিলার লাগায়, ये सब देख रहे हो ना ये लाइट है, ये वेडिंग के लिए सही है, अब मैं इसको थोड़ा सा ज़्यादा और करूँगी, जो लोग कंसीलर या कॉम्पैक्ट जो भी यूज़ करते हो फाउंडेशन ट्राई कि कुछ भी कोई भी नंबर मत लीजिए आप बेटर आप वहाँ पे जहाँ से आप खरीदते हो अच्छे से मेकअप प्रोडक्ट्स, क्योंकि स्किन का बात है मैं नहीं बोलूँगी कहीं से भी खरीद लो, अच्छा कहीं मतलब कोई रेप्यूटेड स्टोर जहाँ पे आपको ऐसे मेकअप की चीज़ें मिल जाते हैं वहाँ पे आप जाके पूछना, आपके स्किन टोन के अनुसार दे विल गिव यू फाउंडेशन और कंसीलर या कॉम्पैक्ट, हर एक स्किन टोन का ना अलग अलग नंबर होता है, जैसे कि मेरा जो नंबर है दैट मे नॉट गो विथ समवन जिसका कम्प्लेक्शन थोड़ा डार्क हो, और कोई मेरे से भी बहुत ज़्यादा लाइक
कुछ होता है ना बहुत ब्राइट कॉम्प्लेक्शन, उनका मेरे साथ नहीं जाएगा, मेरे स्किन में अच्छा नहीं लगेगा. सो गो इन दैट वे कि जो अच्छा लगे, जो आपकी स्किन के साथ जाए. तो अभी मैं ये आपका मेबलिन फिट मी का है जो मैं यूज करने वाली हूँ. ये थोड़ा मैटी है जिसको मैं रेगुलरली यूज करती हूँ कोई ऑफिस का कुछ या फैमिली ओकेशन वगैरह में. इसके ऊपर में थोड़ा सा मेरा एक ग्लॉजी कॉम्पैक्ट भी है, मैं वो भी यूज करूंगी बिकॉज वो स्टेज में फिर होता है ना स्पार्किल स्पार्किल सा लगेगा, अच्छा लगेगा दिखने में. चलो बेस तो मेरा ऑलमोस्ट डन है, मैं इससे ज्यादा नहीं करूंगी. नाउ कम टू द वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट एंड यू नो इट इट मेक्स द एक्चुअल ब्यूटी. मतलब मेरे को लगता है दैट इज आईब्रो. आईब्रोज अगर आप अच्छे से बनाओ ना फिर ना डांस में अच्छा लगता है. देखो डिफिकल्ट पार्ट है इसके भी 2 साल से ज़्यादा आई थिंक या 2.5 years बाद ऐसा जो एक्चुअल मेकअप होता है क्लासिकल मेकअप आई एम डूइंग. इस बार थोड़ा सा टेंस्ड हूँ, बहुत टाइम बाद आई वांट टू परफॉर्म एंड आई हैव टू बी द बेस्ट एट लीस्ट बिकॉज गुरुजी राधा आंटी कौशला आंटी दे हैव expectation and I want to meet that. I want to, you know, meet more than what they expect from me. So इसलिए थोड़ा सा tense तो मैं हूँ. I hope I'm done with my eyebrows. अब मुझे eye makeup करना है. Eyes करने के पहले what I would be doing is क्योंकि eye shadow ना मेरा वाला dust है तो वो ड्राई है, तो ड्राई होने से क्या होता है जब हम अप्लाई करते हैं देर इज़ अ चांसेस कि उसके पार्टिकल्स यहाँ आके गिर जाए और क्योंकि कलर होता है तो वो स्टिक हो जाएगा ना, तो बेकार में मेकअप बिगड़ता है. तो व्हाट आई डू इज़ मैं थोड़ा सा पाउडर ले लेती हूँ, ऐसे कॉम्पैक्ट पाउडर लेके आँखों के नीचे दे देती हूँ. इससे क्या होता है जब मैं शैडो अप्लाई करूँगी वो इस पाउडर के ऊपर आएगा तो फिर मैं उसको अच्छे से डस्ट आउट कर लूँगी तो वो मेरे स्किन में आके डायरेक्ट नहीं लेंगे गिरने वाला और मेरा बेस भी सही रहेगा. এবার শুধু আমার ড্রেস বাকি আর জুয়েলারি বাকি. কস্টিউম তোমরা দেখেছিলে শাড়িটা, সেটা এখন প্রপারলি রেডি হয়ে কিভাবে এসছে তোমাদেরকে পরে দেখায় দাও. আমি ফুললি রেডি, আমার কস্টিউম তোমাদেরকে দেখাচ্ছি যে আমাকে প্রপারলি কস্টিউমটা খুব সুন্দর বানিয়েছে, লাইক বিউটিফুল. আই লাভ দি কস্টিউম, একদম বড়িয়া সা. অ্যান্ড অভি তো মানে পুরো রেডি হয়ে চুকি হুম, বস नाक का पहनना बाकी है. जो मैं अभी नहीं पहनूंगी वो मैं एकदम नाटे तरंगे में जाके ही पहनने वाली हूँ. पूरो पूरी रेडी, मैंने अनेक दिन बाद एरम একটা সাজ, মানে কি বলবো, একটা ডান্সারের জন্য মানে 2.5 বছর পারফর্ম না করা একটা শাস্তি, লিটারালি একটা পানিশমেন্ট. So it's like after 2.5 years I'm getting a chance to perform and I'm going to give my everything and like on this stage. So I'm very excited. Just gaadi chuno wait korchi directly nate tarangine ki. हम तो एक बेस्ट एंड ब्यूटीफुल प्रेजेंटेशन देखते हैं लेकिन उसके पीछे जो एक मैसिव एनर्जी एंड मैसिव कंट्रीब्यूशन रहता है हमारे गुरुजीज, हमारे पेरेंट्स एंड द वे दे गिव देयर इंटायर सपोर्ट, उसके ऊपर एक अच्छा प्रेजेंटेशन जो हम एक स्टेज के सामने हमारे गेस्ट के सामने परफॉर्म कर पाते हैं.
दिस इज़ आवर स्टूडियो वेयर वी परफॉर्म, वेयर वी डू आवर रेगुलर प्रैक्टिस। यहाँ पे हमें हमारे गुरुजी गुरुमा जितना डांट पड़ती है हमें इस स्टूडियोज़ में ही पड़ती है, और वहाँ यही एक जगह है, इसे हम मंदिर से मंदिर ही है, मंदिर से कम कुछ नहीं सोच सकते। वेयर वी वर्शिप डांस, जस्ट सी दिस ब्यूटिफुल बेबीज, जो बचपन से हमारे जो ट्रेडिशन, हमारा जो कल्चर है, दी कोड हेरिटेज, द कल्चर, ये सब उनको सीखने को मिल रहा है। दे आर गेटिंग ऑल दिस एंड दिस इज़ ओनली पॉसिबल फॉर द गार्जियंस। जस्ट सी द वे द गार्जियंस आर एक्साइटेड, जिस तरीके से वो कंट्रीब्यूट करते हैं अपने वॉकिंग लाइफ एंड एवरीथिंग के बीच, बच्चों को सिर्फ एजुकेशन और पढ़ाना नहीं, उसके साथ साथ डांस एंड म्यूजिक एंड आर्ट इज लाइक अ बैलेंस ऑफ आवर इंटायर लाइफ। There are so many people. There are people from many places. कोई कोलकाता से हैं, तो कोई दिल्ली से हैं, तो कोई बॉम्बे से हैं, तो कोई अब्रॉड से हैं। And every maximum ladies are here. She is Avika, and she has taken dance as her career. And there are people who are working. जो अपना काम कर रहे हैं, काम के साथ साथ उन्होंने डांस को एक ही साथ एक ही प्लेटफॉर्म में उसको बैलेंस कर रहे हैं। दिस इज़ वेयर यू कैन सी द डेडिकेशन, दिस इज़ वेयर यू कैन सी द कमिटमेंट। एंड आई थिंक काम कोई भी हो, डांस हो या वॉट एवर प्रोफेशन यू आर टेकिंग, कमिटमेंट इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट, एंड दैट वॉट वी सी, दैट इज़ वॉट द आउटकम इज ऑल अबाउट। And now we will start with the dance show. अब बस कुछ टाइम में ही अभी ये फर्स्ट परफॉर्मेंस है। दिस इज़ गणेश वंदना एंड द बैच इज स्टार्टिंग। एकदम से विद फुल नर्वस, हम लोग नर्वस भी होते हैं, एक्साइटेड भी होते हैं, क्योंकि ऑलमोस्ट ढाई साल बाद जब स्टेज के सामने परफॉर्म करने को मिले, एंड वो भी हमारे गुरुजीज के गाइडेंस में, इतने अच्छे अच्छे गेस्ट के सामने, वी नीड टू गिव आवर बेस्ट। और कुछ होना हो, एक सेल्फ सेटिस्फैक्शन मिलता है जब हम स्टेज में अच्छे से परफॉर्म करते हैं, एंड बैक स्टेज में ये क्योस चलता है जहाँ पे हमारे गार्जियंस हमें अपना 200% देके दे ट्राई टू यू नो मैनेज एवरीथिंग, कि जो सामने बैठे हो, जो हमारे अतिथि हो, उनको सब कुछ बहुत ही सिस्टमेटिक लगे, उनके आंखों के साथ सब कुछ देख के लगे कि मतलब कि दे आर ब्यूटिफुल एंजल्स एंड दे आर परफॉर्मिंग लाइक हेवन। Now this performance is Tillana. Tillana is one of the rhythmic piece of Carnatic music and dance. यहाँ पे मैं और मेरे साथ मेरे जो बैचमेट्स हैं, they all are performing. यहाँ पे हर कोई, हर एक बच्चा, all the kids are like learning for since when they were like they used to be in class 2-3 और maybe उससे भी छोटा होगा। मैं यहाँ पे नाट्य तरंग में आई एम डूइंग माई क्लासेस सिंस 5.5 साल हो गया अभी तो, बट दिस इज़ अ ब्यूटिफुल एक्सपीरियंस, आई कैन से अ ब्यूटिफुल जर्नी। दिस परफॉर्मेंस इज नाट्यम, दिस इज़ अ प्रोडक्शन पीस, वहाँ से एक छोटा सा सेक्शन हमने एनुअल शो में परफॉर्म किया था, एंड दिस वॉज टोटली ट्रेंड बाई अवर गुरु जी गुरुमा एंड अ ब्यूटिफुल पीस। And now comes the, what to say, the showstopper. This is Taranga, where all the seniors are performing in the plate. And just see the beautiful control they have in their body, the beautiful control they have in the talam. Kis tarike se wo perform kar rahe hai ki audience mein koi dancer ya non-dancer, doesn't matter. ये ऐसा एक परफॉर्मेंस है जिससे कि हर किसी को मन में वो चीज़ आएगा कि ये क्या कल्चर है, ये क्या आर्ट है। इट्स ऑलवेज अप्रिशिएटेड, दिस नीड टू बी कंजर्व। एंड नाउ दिस शो हैज़ कंप्लीटेड, एवरीवन इज़ कॉन्ग्रेचुलेटिंग
एंड एवरी वन इज़ लाइक हम तो बस भागते रहते हैं, हमें आंटी से फ़ोटो खींचना है, आंटी के साथ, कौशल्या आंटी के साथ, राधा आंटी के साथ, गुरु जी के साथ। Had a beautiful show, like it was wonderful. क्या तैयारी था, क्या preparations थे, और वो भी इतने दिनों का जो हमारा rehearsal, जो working है, like all the girls वो office से आ जाते थे, including me, and there were chick kids जो school से आ जाते थे, and everyone was so much dedicated, and that is what came out. बहुत अच्छा था आज पूरा दिन, लाइक इससे क्या बढ़िया एक डांसर अपने लाइक इंटरनेशनल डांस डे में और कैसे कोई इंजॉय कर सकता है. लाइक आई हैव गिवन माय फुलेस्ट, बस थोड़ा सा मेरे मन में एक चीज़ रह गया कि मेरा घुंघरू आई टाइड इट, बट समहाउ वो थोड़ा सा क्या बोलूँ, थोड़ा लूज़ हो गया था. तो मेरे को मन में ऐसा है कि मैं और भी थोड़ा सा परफॉर्मेंस मेरा अच्छा हो सकता था, बट माई माइंड वॉज अ लिटिल बिट इन टू दैट. बट आई ट्राइड माई लेवल बेस्ट कि वो ऑडियंस तक ना पहुँचे, मैं अपने तरीके से जितना हो पाए अच्छे तरीके से करूँ. आई हैव टू गिव दैट जस्टिस. सो आई ट्राइड माई बेस्ट, बट इट वॉज अ वंडरफुल शो. एंड द इंटायर क्रेडिट, लाइक उसमें तो कोई सेकेंड थाट ही नहीं आता. द इंटायर क्रेडिट गोज टू, सबसे पहले आई विल से टू गुरु जी, पद्मभूषण राजा जी, एंड माई गुरु माँ, राधा आंटी, एंड ऑब्वियसली कौशल्या आंटी. लाइक शी इज़ इनॉर्मस. द वे शी, मतलब वो हमें डांटे भी कुछ भी करे, उनका जो ये एनर्जी है ना, मतलब मैं क्या बोलूँ, मतलब मैं सल्यूट दूँ वो भी कम है, मैं कुछ भी बोलूँ, मैं कोई हूँ ही नहीं हूँ. मतलब मैं कोई, लाइक मेरे वर्ड्स उसमें वो आएगा नहीं, मैं बता नहीं सकती. आई कांट एक्सप्रेस टू वर्ड्स दैट वॉट शी गिव्स अस, द वे शी टीचर्स, शी ट्राई टू मेक अस अंडरस्टैंड ईच एंड एवरी भावाज एंड ईच एंड एवरी यू नो जेस्चर एंड एवरी थिंग हाउ गुरु जी यूज़ टू डू, एंड हमें वो सिखाते हैं. एंड सबसे इम्पॉर्टेंट बात, सबसे स्पेशल जो चीज़ है नाट्य तरंगिनी, दैट इज़ शी नेवर फोर्सेज अस, नॉन लाइक नाइदर गुरु जी नॉर राधा आंटी ना ही कौशल्या आंटी, कभी कोई हमें फोर्स नहीं करता ये चीज़ में कि आप ऐसे करो. वो सिखाते हैं एंड दे वेट कि बीइंग अ डांसर हम उसको कैसे निखार के ला रहे हैं, व्हाट आर वी मेकिंग दैट अप टू. लास्ट बीइंग अ डांसर आपका एक अपना भी क्रिएटिविटी उसमें होना चाहिए, आपका अपना भी एक मैं क्या बोलूँ कंट्रीब्यूशन होना चाहिए जो स्पेस वो हमें देते हैं. एंड वी ट्राई आवर बेस्ट, एंड मे बी इसलिए उनके डिसाइपल्स वर्ल्ड के हर एक कोना में इतना ज़्यादा फेमस है. और एक छोटा सा चीज़ मैं बोलूँगी टू मैनी पीपल्स, इनको लगता है जैसे जब मैं गुरुजी के पास प्रैक्टिस करना स्टार्ट किया था, लाइक इट्स नाउ इट्स मोर देन 5 years नाउ आई एम डूइंग अंडर गुरुजी. एंड मेरे को पहले ऐसा एक क्वेश्चन था कि गुरुजी अपने आप प्रैक्टिस करवाते हैं, लाइक डू या राधा आंटी करवाते हैं, मे बी कोई सीनियर स्टूडेंट करवाता होगा. सो ये हमारे लिए पॉसिबल नहीं है. नाट्य तरंगिनी नेवर अलाउ स्टूडेंट्स कि आप वीडियोस लो क्लास में, एंड करना भी नहीं चाहिए क्योंकि एक टाइम में कोई फ़ोन वीडियो नहीं था और सब ऐसे ही याद करते थे और हमसे बहुत बहुत बेहतरीन परफॉर्म करते थे. तो तब ये नहीं था, इतना टेक्नोलॉजी, इतना डिजिटलाइजेशन नहीं था कि वीडियो कर लो, घर पे जाके याद करो फिर करो. सो द वे वो हमें सिखाते हैं, मैं यही बोलूँगी कि एक्चुअली वो ही सिखाते हैं. यहाँ पे कोई सीनियर स्टूडेंट, ऑब्वियसली सीनियर्स आर ब्यूटिफुल, दे आर टैलेंटेड, बट गुरुजी का ऐसा है हम कि हम अपने हाथों से सिखाएंगे, हम डायरेक्टली करते हैं कुछ वाया कुछ वहाँ पे कुछ मैनेजमेंट, अकॉर्डिंग टू कौशल्या आंटी कुछ मैनेजमेंट नहीं चलता है यहाँ पे. यू हैव टू प्रैक्टिस एंड यू हैव टू यू नो गिव योर बेस्ट. सो इट वॉज अ वंडरफुल डे टूडे. हर दिन कुछ नया मिलता है वेन एवर इट्स समथिंग रिलेटेड टू नाट्य तरंगिनी. एंड खूब भलो लागल, असाधारण दिन काटल. आजकल ब्लगटा ये शेष करब जो हैपी इंटरनेशनल डांस डे. एंड ऑल द न्यू व्यूअर्स, समवन फ्रॉम नाट्य तरंगिनी, समवन फ्रॉम दिल्ली, एंड एवरीवन, प्लीज डू लाइक,
प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा. पीपल हु आर डांस लवर, हु लव्स क्लासिकल, हु लव्स कुचिपुड़ी, प्लीज़ उनको भी शेयर कीजिए. तारा.